जो पहले परेशानी आ रही थी ना ट्रीटमेंट के पहले, ठीक है, जो पीछे पेन आ रहा था, खिंचाव आ रहा था, वो है? नहीं वो नहीं है। नहीं है, ठीक है। हाँ पहले इतना ही आता था। इधर हाँ, तो पाँव नीचे। सीधे रहते हैं। यहाँ तक आ रहा था। हाँ, पहले यहाँ तक आ रहा था। हाँ नहीं मैं तो और पहले का बताऊँ, मतलब जब बीमारी के पहले हुआ था ऐसा सीधा हो जाता था और पैर सीधे रहते थे। अब बहुत नहीं होता था ना, अब इतना ही होता था, पर अब इतना होता है पैर मोड़ के ठीक है, सीधा ठीक है, नहीं तुरंत है। के तुरंत दर्शक दिख, आप पालती बनाओ। ठीक, अब इंडियन टॉयलेट में बैठते हैं वैसा स्क्वाट करो, बस खड़े हो जाओ। ठीक, आई कोई दिक्कत? हाँ, थोड़ी बहुत खिंचाव लग रहा है अच्छा सा, हाँ। लूज लग रहा है पहले से? हाँ पहले से तो है, पर अभी भी आधे घंटे पहले जो कंडीशन थी उसमें। हाँ उससे तो रिलैक्स लग रहा है।